हेलो मनीष जी। इश्क और दोस्ती मेरे दो जहान हैं कि इश्क और दोस्ती मेरे दो जहान हैं। इश्क मेरी रूह तो दोस्ती मेरा ईमान है, दोस्ती मेरा ईमान है। इश्क पर तो फिदा कर दूं अपनी पूरी ज़िंदगी कि मनीष जी, इश्क पर तो फिदा कर दूं अपनी पूरी ज़िंदगी, पर दोस्ती पर मेरा इश्क भी कुर्बान है, दोस्ती पर मेरा इश्क भी कुर्बान है मनीष जी।